कोल्ड ड्रिंक कप सिरप की बिक्री एमपी में बैन। 30 दिन के भीतर छिंदवाड़ा जिले में 9 मासूमों की मौत के बाद एमपी सरकार ने एक कड़ा फैसला अपनाते हुए पूरे मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिंक सिरप की बिक्री पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। सिरप बनाने वाली कंपनी के अन्य उत्पादों की बिक्री पर भी रोक लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। सिरप बनाने की फैक्ट्री कांचीपुरम में है, इसीलिए घटना के संज्ञान में आने के बाद राज्य सरकार ने तमिलनाडु सरकार को जांच के लिए कहा है। आज सुबह जांच की रिपोर्ट प्राप्त हुई। रिपोर्ट के आधार पर कड़ा एक्शन लिया गया। जब राज्य स्तर पर विशेष जांच की टीम गठित की गई है जो कि डिस्ट्रीब्यूशन, सप्लाई चेन और डॉक्टर्स की भूमिका की गहन जांच करेगी।